किन कमान का चुंग फट नो में ना इसको चिड़िया लोग बहुत पीते हैं तो हम लोग भी पी सकते हैं बहुत मीठा होता है इसको अरे बाप रे ये देखो इसका अंदर बहुत मिठास होता है मीठा मीठा रस होता है चिड़िया तो आना चाहिए वाह मीठा है रे ये देख सकते हैं कुछ इस तरह से आता है खाट में फेंकने से ये वाला चीज़ तो मीठा होता है मीठा है क्यों तो काम देता है ना पाँव में तय जिप में ना एक नंबर